अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हकीम अहमद रज़ा अशरफ़ी क़ादरी यूनानी दवाखाना से आपकी खिदमत में बहुत शानदार दमा और खांसी और बलगम के लिए बहुत शानदार नुस्खा लेकर हाज़िर आया हूँ। इस नुस्खे की कदर करें, बहुत शानदार नुस्खा है, आज़मूदा है, आज़माया हुआ है, अक्सर मरीज़ों पे इस्तेमाल भी किया जाता है। ये बहुत आसान है, आसानी से आप तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपसे दिली इल्तमास, दिली गुजारिश है मेरी, अक्सर मैं वीडियो में कहता भी हूँ, बराए करम आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें। हमें अपनी खिदमत का मौका दें, इससे हमें मोटिवेशन मिलेगा। अगर आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन भी दबाएंगे और ये वीडियो आगे शेयर करेंगे। हमारी और भी वीडियो आपने देखी होंगी या नहीं देखी हैं तो इंशाल्लाह आप उनको भी देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दवाई आप स्क्रीन पर आपको नज़र आ रही होगी, आप नोट कर लीजिए। दवाई बहुत शानदार है। दवाई ये है, गुल बनफशा आपको 9 ग्राम लेना है, गुल ज़ोफ़ा आपको 9 ग्राम, इंजीर खुश्क सूखा इंजीर आपको ड्राई फ्रूट वाले में मिल जाएगा, आप वहाँ से ले आएँ। 4 दाने आपको लेने हैं इसके। मुलेठी, पिसी हुई मुलेठी आपको 5 ग्राम इसका पाउडर लेना है और मुनक्का के 7 दाने आपको लेने हैं। इन तमाम चीज़ों को पानी में जोश देकर एक कप जो है आपको दिन में 3 बार इस्तेमाल करना है। नुस्खा बहुत ख़ास है, बहुत आज़मूदा है और इसके जो फ़ायदे हैं बहुत बेहतरीन हैं और बहुत जल्दी असर करता है। ये ज़ुकाम, नज़ला, खांसी, गला बैठना या बलगमी जकड़न, सीने का बलगम और दमा जैसी ख़तरनाक बीमारियों को ये जड़ से ख़त्म कर देता है। इंशाअल्लाह ताला आप इसका इस्तेमाल करें, बहुत फ़ायदा होगा। और ये नुस्खा आप आगे भी शेयर करें अपने दोस्त अहबाबों पे, ताकि इससे आवाम फ़ायदा उठा सकें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करते रहें और आगे शेयर करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।